तू क्या करता है? हाँ, इधर आना है। ओए ये भाग रहा बेटा कैमरे देख के। ये भी YouTube पे डालते चैनल, देखा है इनका चैनल? इनका चैनल देखा है? वो बाइक पे लिखा हुआ पेन दे, तेरे पेन लेकर पेन तेरे हाथ पे लिखूं। हाँ आपने छिका भी रखी है? क्या गाड़ी छिका भी रखी है? उचका रखी है? हाँ, एक टायर पे चलती है गाड़ी। RJ01 ब्लॉगर, ठीक है, फोन में जाकर। हाँ तेरी आएगी, तू देख लियो। हाँ ये लिख लियो, ठीक है। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। कैसे हो? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे। चल दिया। आज हम जा रहे हैं मार्केट, टायर वायर चेंज कराने बाइक का। आपको पहले भी शायद वीडियो में बोला होगा कि टायर वायर चेंज कराने जा रहा हूँ। काफ़ी टाइम बाद में बना रहा हूँ ब्लॉग, क्योंकि घर पे थोड़ा काम चल रहा था और मैं क्या थोड़ा बिजी था, इसलिए। जिंदगी के सफ़र, टायर क्या बिल्कुल ख़त्म हो चुका है इसका, बाइक का। चेंज करवाएंगे। और आप लोग भी बोल रहे थे यार कि भाई व्लॉग नहीं आ रहा है यार, अपलोड नहीं कर रहे हो व्लॉग। तो गाइस अब अपलोड करेंगे रेगुलर। रेगुलर अपलोड करेंगे व्लॉग। हो यार, तो भीड़ भाई की हो रही भाई। भाई जो भी है, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। हाँ तो गाइस, वो आप बोल रहे थे यार कि 100 मतलब आगे वाला टायर इतने का 100 ऐसा कुछ बता रहे थे शायद। तो वही वो NS160 है अपने जो विवेक भाई की है, उसमें डलवाया था मैंने आगे। तो वह भी तो कोई दिक्कत नहीं आ रही, उसने तो बताया कि ऐसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। आप भी चाहो तो आप भी डलवा सकते हो। वो वाली वीडियो नहीं देखी मेरी तो आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप चेकआउट कर लेना एक बार। इसमें तो मैं वही डलवाऊँगा जिसमें अभी डला हुआ ना, वो वाला डलवाना। बड़ा साइज नहीं डलवाना मेरे को। ठीक है, मैं वहाँ मिल जाऊँगा मटन बीच। हाँ हाँ तो मेरे से पहले आ जाना। ठीक है, वाह आगे मैं यहाँ पे आ गया, आज रास्ते में आ गया। तो जा रहे पे कर रहा है पीछे से क्या। हुस्न के दीवाना, वाह ये ब्रिज बनने से बहुत फ़ायदा हो गया भाई। जल्दी से फटाफट से चल जाओ।
भीड़ भाड़ हो रही है अभी। कोई टायर आगे वाला चीज का ही आगे ना दो। टीवीएस का 5 साल की गारंटी, 1220 का ट्यूबलेस है। टीवीएस का नीचे है भैया। कौन सा लोगे बोलो? एमआरएफ लेकर ही करा इधर या जेके का। जेके तो कौन होगा नहीं, एमआरएफ मिलेगा। भी कमाएगी, गारंटी भी मंथली आएगी। हाँ इसमें दोनों टाइप सेम ही है। नहीं गारंटी इसमें जो आपको माना एमआरएफ में। नहीं उसमें गारंटी वगैरह है एमआरएफ में। गारंटी आएगी। कितने की आएगी इसमें? इसमें 3 साल की क्या क्या है? मैन्युफैक्चरिंग को बोलता है, कार्ड टूट जाए, फूल जाओ कर जाओ ऐसा, कंपनी का बोलता है। वो कट जाओ फट जाओ वो कोई भी कंपनी का बोल्ट है, उसमें पैसा कटेगा किसाई का, कमाल किसाई आपको रोमीटर ने दे दिया। ये 1490 का ना, 1490 और वो 1395 वो वाला जॉब है। हाँ ये वाला नहीं लगवा, मैं वहाँ लगवाऊंगा भैया हमारे वहीं। अबे सारे ठीक है तो ले 5 है ये भली यार मुझे कौन सा लिए भी एमआरएफ का बाहर पड़ेगा ₹1490 का है एमआरएफ। 1490 मेरे दोनों काम हो गए। पहला काम तो जूते चेंज करवाने थे, जो जूते भी चेंज हो गए, और टायर डलवाना बाइक में, वो भी डल जाएगा। अभी पीछे वाला टायर में पंचर है, पंचर अभी पंचर वो चेंज कराना है। चेंज क्या करा, पंचर निकलवाना है। जाता हूँ फटाफट और वहाँ पर गाड़ी देता हूँ उनको। अब इसमें बैटरी वो डलवानी है एक, बस एक काम और भी गया, वो बाद में डलवाऊँगा मैं। अभी तो टायर से काम चलाना पड़ेगा। अरे भाई ठंड भी यार वापस धीरे धीरे, अभी तो क्या 1-2 दिन में थोड़ी हल्की कम हुई है, वरना तो ऐसी ठंड हो रही थी भाई, ऐसे कोहरा हो रहा था। बहुत सारी जगह तो अभी भी ऐसे कोहरा है। हमारे अजमेर में अभी इतना तो नहीं है, पहले इतना सारा कोहरा हो रहा था। आजकल ये गवारा है। ये वाला सिस्टम बढ़िया है यार। और एक वो वैसे खोलते हैं ना, वो वाला थोड़ा सही नहीं लगता, स्क्रैच आ जाता है। नहीं बाल के पास जाके दिन भर बैठो काम सीखे दिए है रे।
काम सीखता है क्या तू? काम सीख रहा है क्या यहाँ पे? पिंचर निकालने काम सीख रहा है क्या? तू क्या करता है? हाँ, इधर आना है। ओए ये भाग रहा बेटा कैमरे में देख के। हाँ, कैमरा तो बंद ही है। आजा बेटी, गाड़ी में चढ़, इधर आजा। अरे बंद है, ये तो बंद है, आजा। ये बंद नहीं है, चल रहा। नहीं ऐसे चालू रहता है, लेकिन वैसे बंद है। अंकल कैमरा कैमरा दिखाता है। ये 30,000 का। हाँ, ये भी YouTube पे डालते चैनल, देखा है इनका चैनल? इनका चैनल देखा आपका है? नाम क्या है? वो बाइक पे लिखा हुआ। पेन दे, तेरे पेन लेका, पेन तेरे हाथ पे लिखूँ, तेरे हाथ पे लिखूँ पेन लेका। पेन पर फोन में देखियो फिर। देख लिया? पूछ लिया चैनल? है क्या? पेन दी, पेन ला, इधर ला। कागज पर लिख दे। बच्चे को चैनल का नाम बताओ। इस पे लिख दो, है ना? अंकल आपने छिका भी रखी? हाँ, आपने छिका भी रखी? क्या गाड़ी छिका भी रखी? उचका रखी है? हाँ, एक टायर पे चलती है गाड़ी। उड़ाना भी आता हूँ। RJ01 व्लॉगर, ठीक है? फ़ोन में जाकर सर्च मारना और तुम्हारी भी वीडियो आएगी। तुम्हारी भी आएगी वीडियो। डाल दूँ तुम्हारी वीडियो? नहीं। अरे मज़ा आएगा, देखियो तू, तेरे को मज़ा आएगा। ठीक है, डाल दूँ ना? वाह, देखियो फ़ोन में जाके, है ना? लिया? हाँ? ये दोनों लाइन दिख रही है। हाँ, फिर आ जाएगी भी। तेरी आएगी, तू देख लियो। छोटी एक। ये लिख। हाँ, ये लिख लियो, ठीक है? टायर में साइज बड़ा डाला रखा, जो निकलने में बहुत दिक्कत करता है बेचारा। छोटा सा सब्सक्राइबर, छोटू सब्सक्राइबर। तेरा नाम क्या है? अमन। अमन। आगे कहाँ रहता है तू? स्कूल नहीं जाता है क्या? छोड़ दी स्कूल? पंचर काटना सीख रहा है? पंचर काटना सीख रहा है? जी बाबू, जी। अंचल मामा सीख रहा है तो? दिन भर ताके करने बेटर रहती है गाड़ी। यूट्यूबर बन जाना तू तो यार। कितना पंचर है? पंचर का वीडियो बना क्यों मोबाइल का? हाँ? मेरे पास है ना? मैं मोबाइल पे बना लीजिए। हेलो, हेलो। हाँ,
नहीं वो टायर डलवा रहा हूँ अभी, हमारे इधर ही हो। हाँ वहाँ ठीक रख रहा हूँ, बाद में करूँगा घर जाके ना। आपका नाम क्या है? प्रताप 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 प्रताप